कल्ली कल्ली कुड़ी टाउन दी तेरिया सिफतां कर दी एवें तां नहीं कैली वाली तेरे ते मरदी कल्ली कल्ली कुड़ी। तुम इतने अच्छे हो फिर भी तुम्हारी गर्लफ्रेंड क्यों नहीं है? गर्लफ्रेंड जो ढूंढन मैं चला गर्लफ्रेंड मिली ना कोई। भैया भैया सब चिल्लाए सैया कहाँ न कोई बोले दरिया कैसा। जे पता लगा मेरे डैड नू वे बचदा नहीं तू मैं दसा तेनू न राती कंध टप के तू आई मन वे न राती कंध टप के तू आई मन वे। और भाई इंडिया में क्या चल रहा है? भाई इंडिया में तो ये चल रहा है कोई बोले दरिया है कैसा है इसके। तुम क्या जानते हो टूटे हुए दिल का दर्द? हाँ सब तुम भी जानती हो। लिसन, हजारों दिल रोज टूटते हैं और उस दर्द को मैं सह चुकी, उस गली से मैं गुजर चुकी। और तुम मेरी जान उस शहर के माँ की आँख। पता है मैं तुम्हें कितना चाहती हूँ ये मैंने अपने बेस्ट फ्रेंड को भी नहीं बताया। कौन है तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड? तुम। पिकापी पिकाचू पिका पिका पिकाचू पिका पिका पिकाचू पिका पिका पिकाचू पिका पिका पिकाचू। Palmas arriba, palmas arriba। तुम जो कह दो तो चांदा मामा को नहीं, तुम जो कह दो तो चांद तारों को तोड़ लाऊंगा मैं। मेरा दिल क्यों धड़का। खाना में भी देता हूँ ना, लो। और अमित बड़ा हो गया। आपने कब देखा? अम्मा दे आते तेरा मुंडा बिगड़ा जाए दे आते तेरा मुंडा बिगड़ा जाए। अम्मा देख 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 मुंडा बिगड़ा जाए। बहुत हार्ड तू लटका के झटका के चलती है भटका के ध्यान मेरा तेरे इस चलने पे मैंने। दरवाजा खोल दरवाजा खोल अमेरिका। वो देखो तुम्हारे रिश्तेदार। अरे ससुर जी कैसे है? ससुर जी पाए लागू कहा पाए लागू ससुर जी सासू ना कहा ससुर जी बुला अमेरिका। कोई बोले दरिया है कैसा है इसके। आज चाय और बिस्किट ने भी एक सबक सिखा दिया। आज चाय और बिस्किट ने भी एक सबक सिखा दिया। किसी में ज्यादा डूबोगे तो टूट जाओगे। हाँ, आँख बंद नाक बंद खोटा खोटा बात बंद बनना है तो बाप बंद छोटे थोड़ा श्राप बंद चार जन जब करेंगे। मैंने अभी कल ही पानी को ना अप्रैल फूल बना दिया। पानी को अप्रैल क्या? पूछे कैसे? कैसे? पानी को गर्म किया। अच्छा। और फिर नहाया ही नहीं। अबे हेलमेट? नो सर। 500 फाइन। आरसी बुक? नो सर। 500 फाइन। लाइसेंस? नो सर। 500 फाइन। ओके, गो।